प्रोसेस करने के बाद शहद के जो गुणकारी तत्व हैं, जो अरक है शहद में अच्छे तत्व हैं जिसकी वजह से सेहत को फ़ायदा होता है, वो नष्ट हो जाते हैं, जिसके कारण शहद वो न्यूट्रिशनल वैल्यू नहीं दे पाता जो कि उसे देनी चाहिए। विदेशों के मार्केट में रॉ हनी की कीमत प्रोसेस्ड हनी से काफ़ी ज़्यादा है। उसका यही कारण है कि उसमें जो गुणकारी तत्व है रॉ हनी में ज़्यादा होते हैं बजाय के प्रोसेस्ड हनी में, क्योंकि शहद को गर्म करने से वो तत्व खत्म हो जाते हैं। प्रोसेस करने से शहद की गुणवत्ता घट जाती है। हमें रॉ हनी ही कंज्यूम करना चाहिए, उसके अंदर बहुत ज़्यादा पोषक तत्व होते हैं। वेदों में शहद को सेहत के लिए बेहद गुणकारी बताया गया है। इससे बुद्धि और बल बढ़ता है। लेकिन आप मार्केट से अक्सर हल्के लाल रंग का जो शहद खरीदते हैं, ये वो शहद नहीं होता जिनका गुणगान वेदों में किया गया है। आखिर वो शहद कौन सा होता है जो सेहत के लिए बेहद गुणकारी है, इसकी जानकारी इस वीडियो में दी जा रही है। पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि आपको असली और गुणकारी शहद की पूरी जानकारी मिल सके। नमस्कार दोस्तों, टेक्निकल फार्मिंग में आपका फिर से स्वागत है। आप मार्केट से शहद खरीद कर लाते हैं इस उम्मीद में कि आपको उससे अच्छा पोषण मिलेगा, लेकिन उस शहद में इतना ज़्यादा पोषण नहीं होता है, या यूं कहिए जो आप इस कलर का लाल कलर का जो शहद अक्सर मार्केट से खरीद कर लाते हैं उसमें बहुत कम पोषण होता है। ज़्यादातर शहद में तो सिरप की मिलावट होती है, लेकिन सबसे अच्छा शहद आपको बताएं ये होता है रॉ हनी। सबसे अच्छा शहद ये क्यों है, और ये जो आप मार्केट से खरीदते हैं लाल जो दिखने वाला शहद है उसमें कितना पोषण मिलता है, इसमें कितना पोषण मिलता है, इसकी पूरी जानकारी इस फिल्म में देंगे। मेरे साथ है विनय फोगाट, ये बी फार्मर हैं और अच्छा काम कर रहे हैं। हम आपको अक्सर उन किसानों से मिलवाते हैं जो अच्छा काम करते हैं, उनकी हम सीधी मार्केटिंग करते हैं, निःशुल्क करते हैं, क्योंकि किसानों के पास इतना पैसा नहीं कि वो ऐड कर पाएं चैनल पे या दूसरे माध्यम से। इसीलिए हम इस माध्यम से उनकी मार्केटिंग कर रहे हैं और साथ में ये इंश्योर करते हैं कि जो चीज शुद्ध चीजें तैयार करें उन्हीं की बात आप तक पहुंचाएं ताकि आपको भी शुद्ध चीजें मिले। इसी कड़ी में हम आज आपको रॉ हनी के बारे में बताएंगे। तो सबसे पहले ये जान लेते हैं कि सबसे अच्छा शहद ये क्यों है। नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर नेहा है, लैब एक्सपर्ट हूँ इंटीग्रेटेड बी कीपिंग डेवलपमेंट सेंटर में। आज मैं आपको शहद के बारे में कुछ रोचक तथ्य मैं आपको बताऊंगी। मधुमक्खियाँ शहद बहुत मेहनत से बनाती हैं। वो अलग अलग प्रकार के फूलों पे जाती हैं, वहाँ से मकरंद इकट्ठा करके लाती हैं। उस मकरंद में कुछ 20% के आसपास सुक्रोज होता है और बाकी नमी होती है। फिर क्या करती है, मक्खियाँ उसे खाती हैं, उसे अपने शरीर में ले जाके पचाती हैं। उस दौरान उसके अंदर कुछ एंजाइम ऐड हो जाते हैं, जैसे ग्लूकोनिक एसिड, डायस्टेज और कुछ पेरोक्साइड। इन सब को मिक्स करने के बाद फिर वो अपने इस आधे पके हुए नेक्टर को या आधे बने हुए शहद को अपने छत्ते में उड़ेल देती है। उसके बाद प्राकृतिक तरीके से उसे पकने देती है। उस छत्ते में भंडारण करने के बाद मोम के परत उस पर चढ़ा देती है ताकि वो प्राकृतिक रूप से पक सके। ये सारे स्टेप जब पूरे हो जाते हैं तभी शहद बनता है। अगर इनमें से कोई भी स्टेप पूरा ना हो, जैसे कि हमें उस मोम की परत पूरी नहीं चढ़ने दी, मक्खियाँ उसको भंडारण नहीं कर पाई, तब वो पूरी तरह से शहद का रूप नहीं ले पाता है। उसमें वो गुणवत्ताएं नहीं आती हैं जो एक वास्तविक शहद में होनी चाहिए। उसके बाद मधुमक्खियाँ ये जो भंडारण करती है अपना छत्ते में स्टोर करती है, उसके बाद ही हमें छत्ते से शहद निकालना चाहिए। मेरा मेन अनुरोध मधुमक्खी पालकों से है कि वो जब भी मधुमक्खी पालन करें तो सुपर के बक्से से शहद निकालें और जब 75% के आसपास सील हो जाए, मक्खियाँ अपने छत्ते को मोम से ढक दें, तभी शहद को निकालें। ऐसी परिस्थिति में जो शहद आएगा वही लाभकारी होगा, उसी में बहुत ज़्यादा अधिक मात्रा में गुणवत्ताएँ होंगी। ऐसे शहद को आप अगर कंज्यूम करेंगे, इससे आपको ज़्यादा फायदा होगा, ज़्यादा आपकी इम्यूनिटी में इजाफा होगा। ये जो शहद है इसको अब प्रोसेस करने की बहुत ज़्यादा आवश्यकता नहीं होती। शहद को प्रोसेस करने की आवश्यकता तभी पड़ती है जब हम ब्रूड से शहद निकालते हैं और अनसील्ड शहद निकालते हैं, क्योंकि उसमें नमी की मात्रा ज़्यादा होती है। अच्छा शहद वही है जिसमें नमी की मात्रा 20% से कम होगी। ब्रूड से शहद जो निकाला जाता है उसमें नमी की मात्रा ज़्यादा होने की वजह से उसके खराब होने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। यही कारण है कि शहद को फिर प्रोसेस करना पड़ता है। प्रोसेस करने के बाद शहद के जो गुणकारी तत्व हैं, जो अरक है शहद में अच्छे तत्व हैं जिसकी वजह से सेहत को फ़ायदा होता है, वो नष्ट हो जाते हैं, जिसके कारण शहद वो न्यूट्रिशनल वैल्यू नहीं दे पाता जो कि उसे देनी चाहिए। इसीलिए मेरा बी कीपर से अनुरोध है कि वो सुपर से शहद निकालें और सील्ड छत्ते से ही शहद निकालें। ऐसा रॉ हनी अगर आप मार्केट में सेल करेंगे, अगर एक्सपोर्ट करेंगे विदेशों के मार्केट में, रॉ हनी की कीमत प्रोसेस्ड हनी से काफ़ी ज़्यादा है। उसका यही कारण है कि उसमें जो गुणकारी तत्व है रॉ हनी में ज़्यादा होते हैं बजाय के प्रोसेस्ड हनी में, क्योंकि शहद को गर्म करने से वो तत्व खत्म हो जाते हैं। इसलिए प्रोसेसिंग के दौरान खास तापमान का ध्यान देना चाहिए।
अगर किसी को प्रोसेसिंग की आवश्यकता पड़ती है, किसी परिस्थिति में नमी की मात्रा बहुत ज़्यादा हो गई है, तो प्रोसेसिंग करने के लिए कम से कम तापमान का इस्तेमाल करें। 45 से 50 डिग्री सेल्सियस से अधिक तापमान पर शहद को गर्म ना करें और बहुत ज़्यादा अधिक समय के लिए ये तापमान ना दें। तो दोस्तों, जैसा लैब एक्सपर्ट डॉक्टर नेहा ने बताया कि सबसे अच्छा शहद रॉ हनी होता है, बिना प्रोसेस किए होता है। मतलब प्रोसेस अगर उसको करते हैं तो उसकी न्यूट्रिशन वैल्यू काफ़ी कम हो जाती है और इस तरह के हनी की वैल्यू बढ़िया रहती है। ये शहद कैसे तैयार होता है इसकी जानकारी लेंगे विनय फोगाट से। विनय, अपने यहाँ देखिए खेतों में इन्होंने बॉक्स रखे हुए हैं, पीछे सरसों का खेत है, सरसों की फसल लगी हुई है और उसके फूलों से जो नेक्टर इकट्ठा करके यहाँ शहद तैयार होता है और वो शहद ऐसा तैयार होता है। इनकी पूरी बात जरूर सुनिए ताकि आपको भी पता चले कि शहद असली कौन सा होता है, गुणवत्ता किसमें ज़्यादा होती है। विनय जी, जैसे ये रॉ हनी है, ये कैसे तैयार होता है दर्शकों को बताइए, क्योंकि ज़्यादातर शहद को प्रोसेस करते हैं। आप भी प्रोसेस देखिए, आपने भी ये प्रोसेस किया हुआ शहद भी रखा हुआ है। प्रोसेस क्यों करना पड़ता है और रॉ हनी कैसे अच्छा तैयार होता है, दोनों चीज़ें दर्शकों को बताइए। सबसे पहले तो ये बताइए प्रोसेस क्यों करना पड़ता है। सर, शहद को प्रोसेस इसलिए करते हैं कि वो जल्दी ना जमे। अभी समाज में यही भ्रांति फैली हुई है कि शहद जैसे जम जाता है तो लोग यही कहते हैं कि भाई चीनी नीचे बैठ गई, जबकि वो शुद्ध शहद है। शहद का जमना एक नेचुरल प्रोसेस है, वो खुद को सुरक्षित कर लेता है जम के कि वो 100-200 सालों तक खराब ना हो। और प्रोसेस करने का मैटर यही है कि वो ना जमे, इसलिए उसको प्रोसेस करते हैं। प्रोसेस करने से शहद की गुणवत्ता घट जाती है। हमें रॉ हनी ही कंज्यूम करना चाहिए, उसके अंदर बहुत ज़्यादा पोषक तत्व होते हैं, करीब 180 से अधिक पोषक तत्व पाए जाते हैं रॉ हनी में। तो ये आपने बताया कि एक तो जमने के कारण, भाई जमे ना, वो लिक्विड रहे। यस। दूसरा, मॉइस्चर कम करने के लिए भी करते हैं, क्योंकि मॉइस्चर ज़्यादा रहता है तो शायद शहद खराब हो जाता है। जैसे ज़्यादातर मधुमक्खी पालक नॉर्मल बॉक्स से शहद निकालते हैं, जो सुपर बॉक्स नहीं होता, वो कच्चा शहद होता है, उसके अंदर 25 से 30% मॉइस्चर होता है, जिससे कि वो शहद जो है पका हुआ नहीं होता। और हम सुपर बी कीपिंग करते हैं, जैसा आपको बैकग्राउंड में सुपर लगे दिखाई दे रहे हैं, इसमें मधुमक्खियाँ शहद को बिल्कुल पका देती हैं और उसकी सीलिंग कर देती है। सीलिंग होने के बाद छत्ता बिल्कुल सफ़ेद दिखाई देगा, क्योंकि शहद के अंदर शर्कराएं होती हैं, ग्लूकोज, फ्रुक्टोज, प्रपोज, सुक्रोज, मेल्टोज। ये शर्कराएं जब छत्ते में विद्यमान होंगी तो वो सफ़ेद नज़र आएगा। शहद जैसे ये बोतल में दिखाई दे रहा है, ये बिल्कुल रॉ हनी है, ये सुपर से हमने निकाला है, इसके अंदर गुणवत्ता भरी हुई है और इसके अंदर मॉइस्चर 18 से 20% ही होगा। और करीब 100 ग्राम शहद, जो हम सरसों के शहद की बात करें, इस रॉ हनी के अंदर पोलन काउंट 1.25 लाख से तो शुरुआत है, 1.25 लाख से 1.5 लाख के आसपास पोलन काउंट है, जो कि इसकी गुणवत्ता को और अच्छा कर देते हैं। मतलब आपका ये कहना है कि प्रोसेस इसलिए करना पड़ता है, एक तो वो जमे ना, दूसरा उसमें मॉइस्चर ज़्यादा रहता है, क्योंकि वो कच्चा निकाल लेते हैं बी कीपर, उसके कारण उसमें मॉइस्चर ज़्यादा रहता है, उसको कम करने के लिए गर्म करना पड़ता है। Yes. तो प्रोसेसिंग में क्या करते हैं, पहले ये बताइए ताकि दर्शकों को पता चले कि वो प्रोसेसिंग में कुछ दिक्कत रहती है। सर, एक्चुअल में जैसे शहद को हीट देनी ही नहीं चाहिए। वैसे आपने सवाल किया तो मैं बताना चाहूँगा, शहद को वाटर जैकेट से हीट दी जाती है। 35 से 40 डिग्री तक ही अगर आप हीट रखेंगे तो ही उसकी गुणवत्ता बरकरार रहेगी, नहीं तो शहद अपनी गुणवत्ता खो देगा, मीठा पेय पदार्थ ही रह जाएगा। और बड़ी बड़ी कंपनियां ज़्यादा हीट दे देती है, 100 से 150 डिग्री के आसपास, सिर्फ उनका मोटिव यही रहता है कि शहद ना जमे। तो चलो जमने की बात करते हैं। अभी ये ताज़ा शहद निकला है, अभी ये निकाला गया है यहाँ बॉक्स से, पूरा प्रोसेस आपने देखा। ये कुछ दिन में जम जाएगा, बिल्कुल क्रीम हनी की तरह हो जाएगा, देसी घी की तरह हो जाएगा। 10-12 दिन में सर्दियों में जम जाता है। इसको लोग अक्सर समझते हैं कि चीनी मिला हुआ शहद है। आपने अक्सर यही शहद देखा है इस तरह का लाल कलर का, जबकि लाल कलर का शहद अलग अलग फूलों पे डिपेंड करता है कि वो लाल आएगा। ये देखिए अकेशिया का शहद है, इसका कलर देखिए आपको अलग तरह का है, ये कलर अलग है, ये ब्लैक है। ये किस चीज़ का है? ये अजवाइन का शहद। ये अजवाइन का बिल्कुल ब्लैक शहद। मतलब जिस तरह के फूलों पे मक्खियाँ बैठती है वैसा शहद तैयार होता है और लगभग सरसों वाला तो जम ही जाता है। एक और चीज़ आपको बताऊं कि कई बार बी कीपर को दिक्कत आती है कि एक तरफ यहाँ सरसों के फूलों से नेक्टर आया, कुछ दूसरे फूलों से आया, तो सरसों वाला नीचे बैठ जाएगा, व्हाइट हो जाएगा, ऊपर वाला लाल रहेगा। तो लोग समझेंगे कि ये नीचे जो है ना, ये चीनी जमा हुआ शहद है, बल्कि वो असली शहद होता है, क्योंकि सरसों वाला नीचे बैठेगा, व्हाइट क्रीम की तरह हो जाएगा। तो सरसों का शहद अक्सर जम जाता है सर्दियों में, और भी शहद बहुत गाढ़े हो जाते हैं सर्दियों में, और इसी ये उनकी जो है प्योरिटी का एक ये पैरामीटर हो सकता है। तो एक तो भ्रांति को मिटाने के लिए कि जमे ना इसलिए गर्म करते हैं, दूसरा मॉइस्चर कम करने के लिए। जबकि इनका कहना जो है कि 35-40 डिग्री तक गर्म करो तो फिर भी उसमें पोषक तत्व तो बचे रहते हैं, लेकिन कई बार वो 60, 70, 80, 100 डिग्री तक गर्म होता है प्रोसेसिंग में, तब उसमें से सिर्फ मीठा बचता है। लेकिन जैसा बताया कि सुपर का हनी सबसे अच्छा रॉ हनी। अब वो रॉ हनी कैसे तैयार करना चाहिए उसकी जानकारी लेते हैं। आप थोड़ा विस्तार से बताइए कि जो रॉ हनी है, कच्चा, जिसको प्रोसेस ना करना पड़े,
मॉइस्चर भी जिसमें कम हो, वो कैसे तैयार होता है वो बताइए। सर एक्चुअल में जो नॉर्मल बी हाइव है, जब उसमें मक्खियों की संख्या 60 से 70 हज़ार या इससे ऊपर बढ़ जाती है तो उसके अंदर शहद, जो सील्ड शहद निकाला जाता है, उसमें ये जैसा आपको दिखाई दे रहा है, ये क्वीन एक्सक्लूडर होता है। इसमें रानी मधुमक्खी ऊपर नहीं जाती और अंडे वगैरह जो हैं, जो एक तरह से ब्रूड चैम्बर बोलते हैं, वो नीचे रह जाता है, जैसे ये बॉटम में है, और ऊपर सिर्फ शहद मिलता है और शहद बिल्कुल पक्के सील लगा देती है मक्खियाँ, और उसमें गुणवत्ता जो है भरी रहती है। उस शहद को ही निकालना चाहिए। उसके अंदर जो है मॉइस्चर भी 18 से 20% के आसपास ही रहेगा और पोषक तत्व भरे रहेंगे उसके अंदर। और साथ में कुलदीप जी, मैं आपको बताना चाहूँगा, जैसे काफ़ी दर्शकों के ये सवाल आते हैं कि भाई ये अलग अलग रंग के शहद कैसे हैं, क्योंकि उन्होंने बाज़ार में एक लाल रंग का ही शहद देखा है। तो मैं उनको बताना चाहूँगा कि प्रकृति में ऐसा संतुलन बना हुआ है कि कोई लाल रंग का फूल है, कोई नीले रंग का फूल है, कोई सफ़ेद रंग का फूल है। उसी तरह जो है इन फूलों के अंदर जो नेक्टर है उसकी संरचना भी अलग अलग हो जाती है और उनका शहद का रंग भी अलग अलग आता है और उनका टेस्ट भी अलग होता है, उनके फ़ायदे भी अलग होते हैं। जैसे जामुन और अजवाइन का शहद है, उसको जो है डायबिटीज़ के पेशेंट खाते हैं, इनके अंदर विटामिन सी ज़्यादा होता है। और ये जो है सरसों का शहद, जो सफ़ेद शहद है, इसके अंदर सबसे ज़्यादा टेस्ट आएगा। ये शहद जो है अपने नवंबर, दिसंबर, जनवरी और फरवरी तक तैयार होता है। आपने बताया कि सुपर लगाकर आप ये रॉ हनी तैयार कर सकते हैं जिसमें मॉइस्चर नहीं आएगा। मैं थोड़ा और बता दूं दर्शकों को, ये देखिए सुपर का मतलब है या नीचे बॉक्स। जनरली जो बी कीपर हैं वो एक बॉक्स में रखते हैं और उसमें मक्खियाँ शहद तैयार करती हैं। उसमें क्या होता है कि नीचे एग लेइंग होती है, ऊपर शहद तैयार होता है। तो उसको जब ये प्रोसेस करते हैं, यानी कि शहद निकालते हैं इसमें घुमाते वक्त, तो कुछ उसमें भ्रूण जा सकते हैं, कुछ अंडे जा सकते हैं, लेकिन सुपर का हनी प्योर होता है। सुपर का मतलब ये हुआ कि ये नीचे एक बॉक्स है, इसके ऊपर एक बॉक्स और लगा दिया और उसके बीच में जाली लगा दी। इस जाली के नीचे जो अंडे देने वाली रानी है वो नीचे रह जाती है और ऊपर केवल मक्खियाँ आती हैं जो अंडे नहीं देती हैं और वो सिर्फ शहद तैयार करती हैं। और वो शहद प्योर होता है, मतलब उसमें कोई अंडा, कोई भ्रूण कुछ नहीं होता और केवल शहद होता है। और वो जब पूरा लेयरिंग कर देती हैं, कैपिंग कर देती हैं मक्खियाँ, तब पक जाता है और उसमें से मॉइस्चर कम हो जाता है, उतना ही रहता है जितनी ज़रूरत है। और इसको जब निकालते हैं और सीधा पैक करते हैं, ये हनी प्योर होता है जो आपको रॉ हनी कहलाता है। इसको आप चाहे कितने ही साल रख लें ऐसे, ये आपको वैसा का वैसा मिलेगा। इसको जब आप खाएंगे तो इसमें पूरा न्यूट्रिएंट, पूरा पोषण आपको मिलेगा। तो जैसा बताया कि सुपर का हनी, रॉ हनी, ये भी रॉ हनी होता है। नीचे बिना सुपर भी हो सकता है रॉ हनी, उसको भी अगर पूरा टाइम दें बी कीपर पकने के लिए, कैपिंग के लिए, तो वो हनी भी लगभग वैसा ही होता है। बट ये रिफाइंड है पूरी तरह से, सुपर वाला। ये भी रॉ हनी, पर इसके लिए पेशेंस रखना पड़ेगा बी कीपर को। और मक्खियाँ जब पूरी कैपिंग कर दें तब निकालेंगे, तो ये भी बिना प्रोसेस के उपभोक्ताओं को दिया जा सकता है। हमारा ये फिल्म बनाने का उद्देश्य यही था कि आपको प्योर हनी, रॉ हनी के बारे में और दूसरे हनी के बारे में जानकारी मिले। कोई और जानकारी आप देना चाहते हैं दर्शकों को? कुलदीप जी, मैं ये बताना चाहूँगा कि मधुमक्खी पालकों को सुपर बी कीपिंग करनी चाहिए। अब जो है माहौल, जो प्रकृति का जो इन्वायरमेंट है वो अब बदल चुका है और आपको सुपर बी कीपिंग करनी चाहिए। इससे आपको करीब एक सीज़न में या एक साल में कह लीजिए आप, करीब 1 से 1.5 क्विंटल एक बॉक्स से ही शहद निकाला जा सकता है। जबकि एक नॉर्मल बॉक्स जो आपको खेतों में दिखाई देता है, उस बॉक्स से आपको मुश्किल से 25 से 30 किलो ही शहद मिल पाता है। और फिर मधुमक्खी पालक कहते हैं कि हमारा नुकसान हो रहा है, हम इस धंधे से परेशान हो गए हैं, हम छोड़ रहे हैं इसको। तो मेरा उन सभी मधुमक्खी पालक भाइयों से सुझाव है कि आप सुपर बॉक्स लगा के और सुपर से शहद निकालिए, सुपर बी कीपिंग कीजिए। इससे आपको 1 से 1.5 क्विंटल शहद की पैदावार होगी। तो दोस्तों, जैसा विनय जी ने बताया कि बी कीपर को भी सुपर का हनी तैयार करना चाहिए। और जब आपको अगर रॉ हनी खाना है तो सुपर का मांगिए या बिना प्रोसेस किया हुआ मांगिए, ताकि उसकी गुणवत्ता आपको ज़्यादा मिले। अब बात आती है कि आपको मिलेगा कैसे। देखिए, दूसरे शहद भी हैं, इन्होंने जो तैयार किया हुआ है वो लो टेम्परेचर पे प्रोसेस किया हुआ है, यानी कि 35 से 40 डिग्री इनकी कोशिश रहती है कि उसकी गुणवत्ता बरकरार रहे। लेकिन उससे भी ज़्यादा गुणवत्ता जो है वो सुपर वाले में है। सुपर वाला भी सरसों वाला शहद जो और ज़्यादा टेस्टी होता है और ये बिल्कुल क्रीम कलर का है। अब आखिरी सवाल ये कि आप इसे मंगवा कैसे सकते हैं। तो चलिए हम विनय जी से जानते हैं कि ये आप तक ये शहद कैसे पहुँचाएंगे। विनय जी को मंगवाना चाहे तो क्या तरीका है? सर, सबसे पहले हम व्हाट्सएप पे उनको डिटेल भेजेंगे और जैसे ही हमें डिटेल मिलती है, उनका जो है एड्रेस मिलता है और कितनी क्वांटिटी में वो शहद मंगवाना चाहते हैं, उसके साथ हम कुछ छूट भी देते हैं। जैसे 1 किलो शहद पे हम सिर्फ मात्र 50 रुपये ही कुरियर चार्ज ले रहे हैं और 1 किलो से ऊपर 2 किलो, 3 किलो, 4 किलो अगर लेते हैं तो शिपिंग फ्री है हमारी तरफ से और ये 4 से 5 दिन में पूरे भारत में पहुँच जाता है।
तो जैसा बताया विनय जी ने, हमने नंबर दिया हुआ है, आप इस नंबर पे कॉल कीजिए और सीधा इनसे मंगवा सकते हैं शहद। ऐसे ही हम हर किसान का नंबर देते हैं ताकि आप उनसे सीधा फ़ोन करके सामान मंगवा सकें और अच्छा काम करने वाले किसानों की बात आप तक पहुंचाते हैं, शुद्ध चीज़ें तैयार करते हैं। जैसा हमने शुरू में बताया, ये डायरेक्ट मार्केटिंग है लेकिन निःशुल्क है, किसानों की मार्केटिंग है और उन किसानों की जो अच्छा काम करें, जो शुद्ध चीज़ें तैयार करें। तो यदि आपको भी शुद्ध शहद लेना है तो आप इनसे मंगवा सकते हैं। आगे भी हम आपको ऐसे ही किसानों से मिलवाते रहेंगे जो अच्छा काम कर रहे हैं, ताकि किसानों की आय बढ़े और आपको शुद्ध चीज़ें मिलें। नमस्कार, जय हिंद। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।